ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر شاء من تمر أو شاء من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة رواه الإمام البخاري ومسلم في صحيحهما. معزز حاضرین کرام، دینی ملی بھائیوں، بزرگوں اور دوستو، اللہ رب العالمین نے رمضان کے آخری دنوں میں کچھ عبادتیں ہمارے لیے فرض کی ہیں اور کچھ عبادتیں ہمارے لیے مشروع قرار دی ہیں. آخری دنوں میں جو عبادت ہمارے اوپر فرض ہے وہ زکاۃ الفطر ہے. زکاۃ الفطر ہر مسلمان کا نکالنا ضروری ہے. ہر بندے پر، چاہے روزے دار ہو یا روزے دار نہ ہو، مرد ہو یا عورت ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، ہر شخص کی طرف سے زکاۃ الفطر نکالنا ضروری ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی، جس میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو ایک سا کھجور میں سے یا جو میں سے ایک سا غلام پر، آزاد پر، مرد اور عورت پر، چھوٹے اور بڑے تمام مسلمانوں پر فرض کیا اور یہ حکم دیا ہے کہ نماز جانے سے پہلے، یعنی عید کی نماز سے پہلے پہلے اسے ادا کر دیا جائے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. زکاۃ الفطر کے لیے نصاب شرط نہیں ہے کہ جس کے پاس نصاب تک مال ہوگا وہی زکاۃ الفطر دے گا. زکاۃ الفطر کے لیے بلوغت بھی شرط نہیں ہے. چھوٹے بچے پر بھی زکاۃ الفطر نکالنا ضروری ہے، اس کا مالک یا اس کا والد یا اس کی ماں یا جو سرپرست ہیں وہ اس کی طرف سے زکاۃ الفطر نکالیں گے. حتیٰ کہ عید کا چاند نظر آنے سے پہلے اگر کسی بچے کی ولادت ہو گئی ہے، بچہ پیدا ہو گیا ہے، تو اس بچے کی طرف سے بھی زکاۃ الفطر نکالنا واجب اور ضروری. زکاۃ الفطر کا مقصد کیا ہے؟ زکاۃ الفطر دو مقصد کے لیے فرض کی گئی ہے، جیسا کہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ طہرت للشائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین. ابن عباس کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو فرض کر دیا ہے. کس لیے؟ روزے دار سے جو لغو اور بیہودہ اور فحش باتیں ہو جاتی ہیں ان کی پاکی کے لیے، ایک مقصد یہ ہو گیا. اور دوسرا مقصد کیا؟ طعمۃ للمساکین، جو مساکین ہیں، فقرا ہیں، محتاج ہیں، ان کی خوراک کے طور پر زکاۃ الفطر کو فرض کر دیا گیا ہے. تو اس کا دو مقصد ہے، ایک تو روزے دار سے جو غلطی ہو جاتی ہے، لغو اور بیہودہ لا یعنی اور فحش باتیں، جو باتیں کرنا جائز نہیں ہیں، اس کے لیے غلط ہیں، وہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اس کو معاف کر دیتا ہے. اور جو مساکین ہیں، فقرا ہیں، ان کی خوراک ہے تاکہ عید کے دن خوشیوں میں وہ بھی شریک رہیں اور دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچیں اور عید کی نماز میں شامل ہوں، اس لیے زکاۃ الفطر کو فرض قرار دیا گیا ہے. اس کا وقت کیا ہے؟ اس کا وقت عید کی نماز سے پہلے پہلے دینا ہے. اللہ کے رسول کی حدیث سے ابن عباس فرماتے ہیں کہ من ادّاها قبل الصلاۃ فہی زکاۃ مقبولہ ومن ادّاها بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقات. جس نے عید کی نماز سے پہلے دے دیا اس کا زکاۃ الفطر ادا ہو گیا،
اور جو عید کی نماز کے بعد دے گا تو عام صدقے میں شمار ہوگا. دینا ہے اس کو, اس کو دینا ہے, لیکن عام صدقہ ہوگا کیونکہ اس کا وقت نکل چکا ہے اور اس کا وقت عید کی نماز سے پہلے پہلے دینا. تو یہ زکاۃ الفطر ہر مسلمان پر, حتیٰ کہ اگر کوئی غریب ہے, محتاج ہے اور اس کے پاس عید کے دن کا خوراک ہے, کھانے پینے کی چیزیں ہیں ایک دو دن کی, تو اس غریب کے اوپر بھی زکاۃ الفطر کو فرض کر دیا گیا ہے. وہ نکال کر کے اس سے زیادہ ضرورت مند لوگ ہیں ان کو دے دے گا یا کسی اور کو دے گا, لیکن اس غریب کو بھی زکاۃ الفطر ادا کرنا ہے جس آدمی کے پاس ایک یا دو دن کی خوراک موجود ہو, اسے بھی زکاۃ الفطر دینا ہے. تو زکاۃ الفطر یہ بہت ہی اہم عبادت ہے جو اللہ رب العالمین نے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے فرض کر دیا. زکاۃ الفطر کے اندر کیا نکالنا, غلہ نکالنا, اور آدمی جہاں رہتا ہے اس ملک اور شہر کی جو خوراک ہے, جو غذا اور کھانا ہے اس کو نکالنا ہے. ابو سعید خدی فرماتے ہیں, کننا نعطی فی زمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سا من طعام او سا من تمر او سا من شعیر او سا من زبیب. یہ بخاری مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شاہ غلہ دیا کرتے تھے. غلہ طعام کہتے ہیں غلہ کو, جو انسان کھاتا ہے جہاں رہتا ہے وہاں کا جو غلہ ہے, چاول ہے, گیہوں ہے, یا اس طریقے سے کشمش ہے, پنیر ہے, جس ملک کی جو خوراک ہے عام طور پر لوگ کھاتے ہیں, اسے انسان زکاۃ الفطر میں ادا کرتا. تو کہتے ہیں کہ ہم ایک شاہ غلہ دیتے تھے, اور یا کھجور میں سے ایک شاہ دیتے تھے, یا جو میں سے یا پنیر میں سے ایک شاہ دیا کرتے تھے, اور ایک شاہ کا وزن آج کے موجودہ زمانے کے مطابق کم و بیش 2.5 کلو ہوتا ہے. تو ایک آدمی کی طرف سے 2.5 کلو غلہ نکالا جائے گا. قیمت نکالنا جائز نہیں ہے کہ آدمی پیسہ دے دے. زکاۃ الفطر میں پیسہ نہیں ہے. زکاۃ کے اندر آپ کے پاس پیسہ ہے, مال ہے, تب انسان اس کے اندر پیسہ دیتا ہے, لیکن زکاۃ الفطر کے اندر غلہ ہے. اللہ کے رسول کے زمانے میں بھی مال تھا, پیسہ تھا, لیکن آپ نے پیسہ نہیں دیا, آپ نے کیا دیا, غلہ دینے کا حکم دیا. آپ کے زمانے میں دینار تھے, درہم تھے, لیکن پھر بھی آپ نے غلہ دینے کا حکم دیا. کیا مقصد ہے؟ تاکہ وہ لوگ اس کے اندر شریک ہو جائیں. ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ بھائی لوگ آج غلہ نہیں لیتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں زیادہ مالداری ہے, سعودی عرب کے اندر زیادہ مالداری ہے. ہم تو یہاں پیسہ کمانے کے لیے آتے ہیں, کام کرنے کے لیے آتے ہیں. ہمارے ملک سے زیادہ مالداری سعودی عرب کے اندر ہے. یہاں کا جو غریب ہمارے ملک کا مالدار مانا جاتا ہے. ہمارے جس کے پاس موٹر سائیکل ہوگی لوگ اس کو سیٹھ کہتے ہیں, مالدار کہتے ہیں. یہاں غریب بھی کار سے زکوٰۃ لینے کے لیے آتا ہے, کیونکہ فقیر اور مسکین کا جو معیار ہے ملک کے لحاظ سے بدلتا رہتا ہے, عرف عام کے لحاظ سے. ہو سکتا ہے کوئی کسی ملک کے اندر فقیر ہو, دوسرے ملک کے اندر مالدار ہو, ایسا ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ جو معیار ہے عرف عام پر ہے, یہ عرف عام پر معیار ہے. جہاں سارے کے سارے لوگ کھرب پتی ہوں, وہاں جو لکھ پتی ہوگا وہ غریب مانا جائے گا. یہ معیار ہوتا ہے غربت کا اور فقر و فاقہ کا. یہاں مالداری زیادہ ہمارے ملک کے لحاظ سے, لیکن یہاں دیکھیے کوئی پیسے میں زکاۃ الفطر نہیں دیتا, سب غلہ دیتے ہیں. چونکہ ہم نے عمل چھوڑ دیا اس لیے اس طرح کے بہانہ لوگ بناتے ہیں. یہاں شہروں میں لوگ ہر جگہ زکاۃ الفطر غلہ ہی دیتے ہیں. ہمارے یہاں بھی ملکوں میں گاؤں دیہات کے اندر زکاۃ الفطر غلہ ہی دیا جاتا ہے. یہی ہمارے نبی کا عمل ہے, یہی صحابہ کا, تابعین, تبع تابعین, سلف صالحین سب کا عمل آج تک یہی چلا آ رہا ہے کہ غلہ دیا جائے گا زکاۃ الفطر کے اندر. غلہ جو بھی خوراک ہے آپ کو 2.5 کلو دینا. اگر آپ پیسہ مانو گے تو کس کو معیار بناؤ گے؟ کشمش, کھجور, پنیر, گیہوں, چاول, سب کی قیمت الگ الگ ہے. آپ کس کو معیار بناؤ گے اگر پیسہ آپ لیتے ہو کہ پیسہ زکاۃ الفطر میں دینا, تو کس کو آپ معیار بنائیں گے, کس کے لحاظ سے دیں گے آپ؟ اس لیے معیار پیسہ نہیں, معیار غلہ. آپ کوئی بھی غلہ دے دیجئے, آپ جہاں رہتے ہیں وہاں کی جو خوراک ہے وہ دے دیجئے, آپ کا زکاۃ الفطر ادا ہو گیا. لہذا زکاۃ الفطر کے اندر پیسہ دینا صحیح نہیں ہے. یہ آپ زکاۃ الفطر غلے کے اندر دیجئے. عام طور سے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی ہم یہاں رہتے ہیں کس کے لحاظ سے دیں گے, انڈیا پاکستان کے لحاظ سے, بنگلہ لحاظ کے لحاظ سے دیں گے یا سعودی عرب کے لحاظ سے دیں گے؟ ارے بھائی جب آپ کو غلہ دینا تو اس میں لحاظ کیا کرنا ہے؟ آپ نے ملک فون کر دیجئے کہ میری طرف سے غلہ دے دو, زکاۃ الفطر ہو گیا ادا, یا یہ کہ آپ یہی دے دو اپنا, آپ کا ادا ہو گیا. اس لیے زکاۃ الفطر کے اندر پیسہ نہیں ہے. اور پھر ایک منٹ کے لیے اگر کوئی پاکستان سے, ہندوستان سے کہے کہ میری طرف سے سعودی عرب کے اندر زکاۃ الفطر دے دیجئے, اب آپ کیا کریں گے؟ زکاۃ الفطر ہمارے ملک میں 2.5 کلو 200 روپئے میں مل جاتی ہے, 100 روپئے کے اندر مل جاتا ہے 2.5 کلو چاول, اور کم بھی ملتا ہے.
यहाँ 20 रियाल आपका लगेगा उसको लेने में कम से कम, यहाँ की महंगाई ज़्यादा है, महंगा ज़्यादा नहीं है लेकिन पैसे की कीमत यहाँ पर ऊँची है, हमारे यहाँ पैसे की कीमत कम है। अब अगर वो कहेगा अपने मुल्क के लिहाज से देगा आपको, तो आपको पैसा डालना पड़ेगा कि नहीं डालना पड़ेगा। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में 100 रुपये के अंदर 2.5 किलो बेहतरीन चावल मिलता है, और कम में हमारे इलाके के अंदर 20 रुपये में बेहतरीन चावल मिलता है 1 किलो, 20 रुपये के अंदर 40 रुपये में 1 किलो 2 किलो हो गया, 50 रुपये में आपका 2.5 किलो गल्ला मिल जाएगा चावल। 50 रुपया कोई आदमी सऊदी अरब भेजे हमारे पास और कहे कि वहाँ हमारी तरफ से ज़कातुल फ़ित्र निकाल दो, अदा होगा? नहीं अदा होगा। इसलिए पैसा मेयार नहीं है, मैं ये कहना चाहता हूँ पैसा मेयार नहीं है, मेयार गल्ला है, गल्ला आपको देना है बस, चाहे वो 20 रियाल मिले, चाहे 500 रियाल मिले, चाहे 10 रियाल मिले, हमें उसे सरोकार में गल्ला देना। हमारे नबी का अमल यही है, सहाबा ताबीन तबे ताबीन का अमल ही है। लिहाजा आप ये नहीं कहना कि आप फोन कर दीजिए अपने मुल्क में कि मेरी तरफ से भी गल्ला दे दो ज़कातुल फ़ित्र, हो गया था, और हमारे मुल्क में गरीब ज़्यादा है इसलिए वहाँ हम देंगे तो ज़्यादा हमारे लिए अजर है यहाँ के मुकाबले में, क्योंकि आदमी जहाँ रहता वहीं देता, असल यही है। लेकिन अगर दूसरे इलाकों में ज़्यादा गरीब लोग हैं तो आदमी ज़कात को दूसरे मुल्क में दूसरे शहर में भेज सकता है, हमारे यहाँ ज़्यादा गरीब लोग हैं इसलिए हमारे यहाँ आप भेज दें उसको, और उनको बोल दें अपने ख़ानदान वालों को, आपके वालदेन हैं, आपके भाई बहन हैं, कि मेरी तरफ से भी ज़कातुल फ़ित्र अदा कर दो। और अगर आप किसी ऐसे आदमी को दे रहे हैं कह निकालने के लिए, कह रहे जो आपका रिश्तेदार नहीं है, तो उसको पैसा देना पड़ेगा आपको, तो आप तो वहाँ के लिहाज से पैसा दे दो तो भी अदा हो जाएगा वहाँ के लिहाज से, क्योंकि 2.5 किलो गल्ला निकालना है। और अगर आप यहाँ के लिहाज से पैसा देते हो तो गल्ला ज़रूर दीजिए उसके अंदर, और जो पैसा बच जाए वो पैसा भी उस गरीब को दे दीजिए, या और कोई सामान खरीद करके दे दीजिए, चावल के साथ साथ और कुछ दे दीजिए, और वो पैसा जो बचा उस गरीब को दे दीजिए, दीगर चीज़ों के अंदर इस्तेमाल कर लेगा, लेकिन गल्ला आपको देना है। आप किसी आदमी को वकील बना सकते हो, जैसे यहाँ सऊदी अरब के अंदर है ये जमियात खैरिया है, ये सब लेते हैं ज़कातुल फ़ित्र, हम उनको पैसे देते हैं 21 रियाल, इमसाल 21 रियाल है, उन्हें हम पैसे देते हैं। वो क्या करते हैं, गरीबों को पैसा नहीं देते, वो 21 रियाल का 2.5 किलो चावल खरीद करके गरीबों को देते हैं। ऐसा आप कर सकते हैं, आप यहाँ से पैसा हिंदुस्तान भेजिए, पाकिस्तान भेजिए, और कहिए कि भाई इसको गल्ला खरीद करके दे दीजिए, 2.5 किलो गल्ला उसने ख़रीदा, अब कहेगा पैसा बच गया आपका, आप बोलिए कि वो पैसा भी गरीबों को दे दीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह मसला हल हो गया। लेकिन गल्ले में आपको दे गल्ला ही देना आपको ज़कातुल फ़ित्र, तो एक मसला इसको क्लियर कर लीजिए कि ज़कातुल फ़ित्र में गल्ला ही हमारे नबी का अमल है। अल्लाह के रसूल के ज़माने में थे पैसे दीनार दिरहम, लेकिन नहीं दिया हर ज़माने में, और आज पैसे से ज़्यादा गल्ले की कीमत है। हमारे मुल्कों में लॉकडाउन है कि नहीं, कोई पैसा नहीं खाता है, रियाल कोई डॉलर नहीं खाता है, इंसान गल्ला खाता है। लॉकडाउन है, कोई बाहर नहीं निकल सकता, अगर उनके घर में गल्ला है, चावल दाल है, खुशी के साथ पैसे लेंगे और उसको खाएंगे पिएंगे। आदमी के पास पैसा ही जेब में है लेकिन क्या करेगा, लेकर के बाहर निकल ही नहीं सकता है, इसलिए गल्ले की कीमत कभी कम नहीं होती। इंसान पैसा नहीं खाता, इंसान गल्ला खाता है। इंसान के पास 1 करोड़ रुपया रखा हुआ ऐसी जगह पर है जहाँ गल्ला उसको नहीं मिलता है, एक पानी का कतरा नहीं मिलेगा, खाने को नहीं मिलेगा, मर जाएगा, पैसा उसके काम नहीं आएगा कि पैसा मेरे पास है तो मैं उसको खा लूँगा, नहीं। इसलिए गल्ला इंसान को, खुराक इंसान को बचाती है, पैसा नहीं बचाता है। तो खुराक की, गल्ले की अहमियत है दीन के अंदर, इंसान की ज़िंदगी के अंदर ये अहमियत है। आज जा करके देखें, देंगे दरवाज़ा लॉक करके लॉकडाउन में उनको देंगे, वो ज़्यादा खुश होंगे ताकि उनको गल्ला खरीदने के लिए बाहर ना जाना पड़े, ये ज़्यादा उनको खुशी होगी। इसलिए गल्ला मेरे भाई यही ज़कातुल फ़ित्र के अंदर असल है, यही हमारे नबी का अमल है। लिहाजा मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अपने मुल्क में दीजिए, ज़रूर दीजिए, लेकिन गल्ला दीजिए, आप गल्ला दीजिए, और जो पैसा बच जाए वो पैसा भी उनको दे दीजिए, या वहीं के लिहाज से कह दीजिए कि दे दो, आप कोई पैसा नहीं, क्योंकि आप पर ज़कातुल फ़ित्र में गल्ला देना। एक मसला तो ये हो गया। दूसरी चीज़ क्या, ईद का चाँद नज़र आ जाने के बाद क्या करना है, तकबीर कहना, ये मशरू है। ईद का चाँद नज़र आ जाने के बाद से लेकर के आपको तकबीर कहनी है। क्या तकबीर है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहि अलहम्द, अल्लाह अकबर कबीरा, वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, सुभानल्लाह बकरतुम वासीला। इसे आप कब तक कहेंगे, जब तक कि ईद की नमाज ना पढ़ लें, ईद की नमाज से पहले पहले तक आपको ये कहना, और ईद की नमाज आपकी इस मस्जिद में इंशाल्लाह नज़ीद होगी। ईद की नमाज ख़त्म हो गई, ये चीज़ ख़त्म हो गई, तकबीर ईद तक इंसान को कहना है। ईद हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, हर मुसलमान पर ईद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़र्ज़ कर दिया, ये मुसलमानों का शियार है, मुसलमानों की पहचान। और हमारे नबी ने हुक्म दिया है कि औरतों को भी लेकर के जाओ,
वो औरतें जो नापाक हैं हज़ व निफास वाली उनको भी, दोषीदा औरतों को भी आपने हुक्म दिया कि उनको ईदगाह लेकर के जाओ। जो हज़ व निफास वाली औरतें हैं वो नमाज में शरीक नहीं होंगी, दुआ में शरीक रहेंगी, खैर के कामों में शरीक रहेंगी, लेकिन नमाज नहीं पढ़ेंगी, क्योंकि नमाज के लिए तहारत ज़रूरी है, हैज़ से पाक होना ज़रूरी शर्त है, लेकिन दुआ के अंदर शरीक रहेंगी। आपने जुमा की नमाज औरतों पर फ़र्ज़ नहीं किया, आपने फ़र्ज़ नमाजों के लिए औरतों को घर से निकलने का हुक्म नहीं दिया, लेकिन ईद की नमाज के लिए आपने सबको निकलने का हुक्म दिया, मर्द हो या औरत, छोटा हो या बड़ा, सबको, हत्ता कि उन औरतों को भी जो नापाक हैं, हैज़ वाली हैं, निफास वाली हैं, उन औरतों को भी आपने निकलने का हुक्म दिया। क्या मतलब इसका हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ईद की नमाज का हुक्म जुमा और फ़र्ज़ नमाजों से कहीं ज़्यादा अहमियत है। ये मुसलमानों का शियार है, ये पहचान है, ये ईद की नमाज। इमाम बोनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ईद की नमाज हर बंदे पर फ़र्ज़ है, यही और यही उनका फतवा सही है, यही उनका कौल से इमाम बोनीफा रहमतुल्लाह अलैह का। इसीलिए हम उनके फतवे को मानते हैं, इमाम बोनीफा रहमतुल्लाह अलैह के, और हमारा ये मसलक है, हमारा ये मनहज है, हमारा ये अकीदा है कि हम जिस इमाम की बात किताब सुन्नत के मुआफ़िक होती उसको मानते हैं, और जिसकी बात किताब सुन्नत के मुआफ़िक नहीं होती उसकी बात नहीं लेते, क्योंकि हमारे लिए किताब सुन्नत हुज्जत है, किताब सुन्नत दलील। हमारे भी कहती है हम दरमियान दो चीज़ें छोड़ करके जा रहे हैं, अल्लाह किताब, दूसरी मेरी सुन्नत, जो उस पर अमल करेगा कभी गुमराह नहीं होगा। तो ये चीज़ हमारे लिए है, इसलिए इमाम मुनीफा रहमतुल्लाह अलैह की बात यही बात नहीं, सैकड़ों बातें, हज़ारों बातें हम उनकी मानते हैं, लेकिन शर्त के साथ किताब सुन्नत के जो मुआफ़िक वो बात मानते हैं, जो किताब सुन्नत के मुआफ़िक नहीं उसको नहीं मानते। यही इमाम मुनीफा ने भी फरमाया कि मेरी बात जो किताब सुन्नत के मुआफ़िक हो उसको ले लो, जो ना उसको दीवार पर मार दो। तो ये दर्द समय मिलता है कि जो बात किताब सुन्नत के मुआफ़िक उसे ले जाए। तो इमाम हम तासुब नहीं करते कि इमाम मुनीफा उनकी बात नहीं लेंगे, ये फ़लाँ इमाम उनकी बात नहीं लेंगे, नहीं, हम सब हमारे इमाम हैं, सब हमारे उलमा हैं, सबकी बड़ी खिदमत है, कोशिशें हैं, सब इल्म के तकवा के पहाड़ थे, समंदर थे इल्म के, अल्लाह ने उनके ज़रिए से दीन की हिफाजत की, अल्लाह ने उसके ज़रिए दीन को दुनिया के अंदर गालिब किया। बड़े बड़े इमाम, बड़े बड़े उलमा सारे के सारे ये, एक ही इमाम नहीं पैदा हुए इस्लाम के अंदर, सैकड़ों इमाम पैदा हुए। लिहाजा मेयार ये बनाओ, ये मनहज बनाओ कि जो किताब व सुन्नत की बात मुआफ़िक होगी वही लेंगे, जो किताब व सुन्नत के ख़िलाफ़ होगी बात हम नहीं लेंगे। इससे नहीं साबित होता कि हम उनका अदब करना छोड़ दिए, नहीं, वो हमारे लिए काबिल एहतराम है, हम उनके लिए दुआएं करते हैं और उम्मीद रखते हैं, बल्कि यकीन रखते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है पूरी, और यकीन है इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि सारे के सारे इमाम जन्नत के बाला खानों में होंगे, जन्नतुल फिरदौस के अंदर होंगे ये सारे अइम्मे किराम। तो ये हमारा मनहज होना चाहिए। अलगरज कहने का मकसद, ईद की नमाज़ फ़र्ज़ आयन है, हर बंदे पर पढ़ना ज़रूरी, ईद की नमाज बाकायदे शियार है। ईद की नमाज़ कैसे पढ़ेंगे? ईद की नमाज जैसे फजर की नमाज़ पढ़ी जाती वही उसका तरीका है पढ़ने का, जैसे फजर की नमाज़ पढ़ी जाती वही तरीका ईद की नमाज़ पढ़ने का भी है। फ़र्क सिर्फ ये है कि इसके अंदर पहली रकात के अंदर क़िराअत से पहले सात तकबीरें कही जाती हैं, सात मरतबा अल्लाह अकबर कहते हैं क़िराअत से पहले, सात मरतबा अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर कहेंगे सूरह फातिहा पढ़ने से पहले सात मरतबा। उसके बाद सूरह फातिहा, फिर कोई सूरत पढ़ेंगे, फिर रुकू में जाएंगे, दो सजदे करेंगे, अल्लाह अकबर कह करके खड़े हो जाएंगे, फिर क़िराअत से पहले सूरह फातिहा से पहले पांच मरतबा कहेंगे क्या? अल्लाह अकबर। ये सारी तकबीरें हदीस के अंदर आता है कि क़िराअत से पहले होती थी, क़िराअत के बाद कोई तकबीर नहीं है, सूरह फातिहा या ज़म्मे सूरा के बाद कोई तकबीर नहीं है, सारी तकबीरें क़िराअत से पहले। जितनी हदीसें आती सारी हदीसों के अंदर आज तक मुझे कोई ऐसी हदीस नहीं मिली जिसके अंदर यह हो कि सूरह फातिहा के बाद या रुकू से पहले क़िराअत जो अल्लाह अकबर कहेंगे। जितनी हदीसें हैं बुखारी मुस्लिम की, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसई, इब्ने माजा, मुस्नद अहमद, सही इब्ने खुज़ैमा, मुस्नद दारवी और सुनन दारकुतनी और इस तरीके से मुस्नद इब्ने अबी शैबा, जितनी हदीस की किताबें हैं सारी हदीस किताबों के अंदर आज तक मैंने यही देखा है कि ये सारी की सारी क़िराअत से पहले हैं। शराहत के साथ हदीसों के अंदर आता है क़िराअत से पहले इनको कहना है, रुकू से पहले नहीं है, ये क़िराअत से पहले हैं, सूरह फातिहा पढ़ने से पहले। तो दूसरी रकात जब अल्लाह अकबर कह के खड़े हो जाएंगे पांच मरतबा अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर कहेंगे, फिर सूरह फातिहा पढ़ी जाएगी, कोई और सूरत पढ़ेंगे, इमाम जो होगा पढ़ेगा। मुफ्तदी के लिए सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना ज़रूरी है, उसके बाद रुकू, उसके बाद दो सद्दे, तैयार दरूद शरीफ पढ़ करके आप सलाम फेर देंगे। इस तरीके से ईद की नमाज होगी। ईद की नमाज आने के लिए, पढ़ने के लिए खजूर खा करके आइए। ईद के दिन आने से पहले गुस्ल करना, अच्छे कपड़े पहना, ये अच्छी बात है, खुशी की बात है, खुशी का दिन है। अल्लाह ने इस्लाम के अंदर दो दिन ईदें रखी हैं, एक ईद उल फितर है अभी जो आने वाली इंशाअल्लाह, और एक ईद उल अज़हा है जो कुर्बानी के दिन होती है। तो ईद उल फितर में नमाज ईद आने से पहले खजूर खा करके आना, ये सुन्नत है।
क्योंकि उस वक्त रमज़ान में इंसान रोजे से रहता है, लेकिन ईद उल अज़हा में जाने से पहले आप भी खाली पेट जाए, कुछ खा के ना जाए, आने के बाद खाए। इसलिए ईद उल फितर थोड़ी तखीर करके पहले जो है थोड़ी तखीर करके पड़ी जाती है और ईद उल अज़हा जल्दी पड़ी जाती है, क्योंकि आने के बाद इंसान जानवर ज़बह करता है ईद उल अज़हा में और फिर उसका गोश्त खाना या आने के बाद खाना उसके लिए मसनून होता है। तो इस तरीके से ये चीज़ है। और तकबीर ईद की नमाज पढ़ने तक आप करेंगे, ईद की नमाज ख़त्म हो गई, ईद ख़त्म हो गई। अगर ईद की नमाज ईदगाह के अंदर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है, और अगर ईदगाह में जाना आपके लिए मुश्किल तो मस्जिद के अंदर भी ईद की नमाज पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं। ईद की नमाज मस्जिद के अंदर भी आप पढ़ सकते हैं। ईद की नमाज पढ़ने के बाद अगर ईद की नमाज मस्जिद में हो रही है तो आने के बाद तहियतुल मस्जिद पढ़ेंगे, और अगर ईदगाह में है तो कोई तहियत जो है दो रकात सुन्नत वगैरह नहीं है, ईदगाह के अंदर कोई सुन्नत और नफिल नहीं है। मस्जिद के अंदर चूँकि मस्जिद का हुक्म अलग है, ईदगाह का हुक्म अलग है, इसलिए मस्जिद के अंदर अगर आप आएंगे तो दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ने के बाद बैठेंगे, लेकिन ईदगाह में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर कोई सुन्नत और नफिल नहीं है। ईद की नमाज पढ़ने के बाद जब घर आप आएंगे तब आपके लिए दो रकात पढ़ना सुन्नत है, ये हमारे नबी का है। ईद के बाद घर में आकर के दो रकात पढ़ना ये हमारे नबी की सुन्नत है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये ईद की नमाज का मुख्तसर तरीका, एक रास्ते से जाइए, दूसरे रास्ते से वापस आइए और खूब तकबीर कहिए। ईद का चांद नजर आने के बाद से लेकर के जितना कह सकें जितनी तकबीर कहेंगे जहाँ तहाँ तक आपके बाद पहुँचेगी, ये सब क़यामत के दिन सारी जगह हैं, ये सारे लोग आपके लिए क़यामत के दिन गवाही देंगे। तो ईद की नमाज ये फ़र्ज़ है, खुशी का दिन है, और इस तरीके से बहुत अहम दिन है दीन इस्लाम के अंदर ईद का, और इसलिए हमारे नबी ने कभी इसे नहीं छोड़ा जब से ईद आपने पढ़ना शुरू किया। और ईद के दिन ईद का खुतबा ईद की नमाज के बाद होता है, और पहले नमाज उसके बाद ईद का खुतबा होता है। तो इस तरीके से ईद की नमाज पढ़ी जाती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब लोगों को अपने नबी की सुन्नत पर कायम रखें। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस महीने को हमारे गुनाहों की मफ़रत का ज़रिया बनाए। अल्लाह ताला हमारी खामियों और कमियों को दूर करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी टूटी फूटी इबादतों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमारी गर्दनों को, हमारे वालदेन की गर्दनों को, तमाम मुसलमानों की गर्दनों को अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ाद कर दे। अल्लाह ताला हम सबको इस महीने के अंदर जन्नत में दाखिले का परवान नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें दीन पर कायम रखे, तौहीद और सुन्नत पर कायम रखे, हर नेक काम करने की तौफीक दे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हर शर से और हर गलत काम से, हर बुराई से, हर गुनाह से अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको महफूज रखे। आमीन। بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات ذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم بل كبر الرحيم.